पॉइंट होता है किधर की तरफ सेट होगा ये, एक तो मेन लाइन की तरफ गाड़ी जाएगी, एक क्या होगा ठोकर साइडिंग या सैंडहम की तरफ होगा, कॉर्नर का है ना ये कांटा, एक सैंडहम की तरफ होगा और एक मेन लाइन को जोड़ेगा। तो ये सेट होता है पॉइंट आपका हमेशा क्या होगा, ठोकर की तरफ सेट होगा। क्यों होगा, क्योंकि अगर कोई गाड़ी लुढ़क के आ जाए तो इधर से ना चली जाए मेन लाइन, ठोकर पे चली जाए। हाँ? अरे जो आपका जैसे जहाँ से आगे लाइन मेन खत्म लाइन की तरफ जा रही होगी इधर, एक इधर देखो जा रही है इस तरफ, ये कोई बनी है इधर, ये किधर जा रहा है, इधर कोई रेलगाड़ी तो है नहीं, कोई रास्ता है, कोई रास्ता नहीं है, ठोकर साइडिंग है, मतलब वहाँ पर जाएगी आगे जाके ठोकर लगेगी ना, एक तरफ साइडिंग का, एक तरफ